दोस्तों ये हरामखोर चोर इस बच्चे को किडनैप करके भाग जाते हैं। तभी यह बच्चा जोर जोर से रोने लगता है। फिर इसका बड़ा भाई आकर कहता है क्या हुआ। फिर बच्चा कहता है भैया को किसी ने किडनैप करके ले गया। फिर ये लड़का अपने बड़े भैया को इस बात को बताने चला जाता है और यह आदमी कहता है कौन ले गया, चलो उसका पीछा करते हैं। तभी यह चोर बच्चों को सुनसान जगह लेटा कर बच्चे के पिता को फोन करता है। फिर यह चोर कहता है अगर अपने बच्चे को सही सलामत देखना चाहते हो तो 10 लाख रुपए लेकर आओ। और यह आदमी कहता ठीक है हम 10 लाख रुपए लेकर आते हैं। फिर यह आदमी 10 लाख रुपए लेकर चोरों के पास चला जाता है और किडनैपर चोर उसके 10 लाख पैसों को छीन लेता है। लेकिन इन चोर लोगों के साथ जो हुआ उसे देखकर तो आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले पानी पीते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट बॉक्स में यह वाला इमोजी भेज देना। तभी गांव वाले उन चोरों को देख लेते हैं और इन चोर लोगों को मजा चखाने के लिए खूब पिटाई करते हैं।